Hello and welcome to the DGMC podcast series. Today's episode is a special one because it's the first ever episode of this series. This podcast is a student's initiative to create a safe space for the students and to connect with each other. We will be covering a variety of topics as the series goes on. In light of Drug Awareness Week, today we have with us Mr. Kiran Gurunath Chipkar, who currently owns Nirved Foundation, which is a rehabilitation center for alcoholics and drug addicts. He has also fought his own personal battle with addiction. So it's such a pleasure to have you here with us today. You're a really busy man. So thank you for giving us the time of your day. Thank you so much for calling me over here. Okay. It's my pleasure. We will start with the discussion. First of all, tell me something about yourself. How are you feeling today? About this whole session. I'm feeling good. I am feeling happy. Actually, I am feeling very special today that you guys have called me to share my experience, to tell my stories to others who will help them to, if they got stuck in addiction, so they will come out of it. It will be kind of inspirations for them. Yes, sir. And aapka to jo journey tha abhi tak, it's been so inspiring for people who will listen to it. Yes. So I feel it's really good that you're here and you're having this discussion with us, and you should be proud of yourself for everything that you encountered and made it through all of that. So I would like to start by asking you, where did you grow up? Where was your childhood? You know, the place where you were born, your family, just a brief. I grew up in a Vashi Navi Mumbai. Okay. So there I did my schooling, my college also. Mm-hmm. And I have a family with my mother, my grandmother, my aunt, my younger sister and all. Okay. My father, actually, he was also an alcoholic. He was working with railways. But unfortunately, he expired in the year of 2005 because of his alcohol addiction only. Can I ask how old you were when he passed away? 21 year old. So I grown up in a very strict family. I was not allowed to go anywhere. I don't have enough time to go and play outside. So because of that only, I was getting very irritated in my childhood that what is this? I have to stay at home. Mm-hmm. I don't have that freedom so that I can go outside, spend some time with my friends, I can have some sports and like, but they were not allowing me, so it was like very difficult for me, and sometime it is, you know, like hurting me. I understand, yeah. That because of this. Hmm. So I have started smoking cigarette in 8th standard. Okay. From 8th standard, I used to smoke regular when I have to come back from school. I have to buy 3-4 cigarettes from Tapri, and then I have to go on my terrace, and I used to smoke there. And can I ask you, ye aapke dimag mein idea and in as an 8th grader, how did it come? Like, was it your friends or was it just one day you saw someone smoking and you're like, oh, I'm going to try that? Yes. Thode bahut mere friends bhi the usme jo smoke karte the, and basically kya tha ki ye jo minor age rehti hai na, हम अपने जो बड़े एज के लोगों को देखते हैं स्मोक करते हुए, स्टाइल में ड्रिंक करते हुए, उनको लगता है कूल है, तो वो कूल लगता है, ऐसा लगता है कि यार हमको भी अभी थोड़ा बड़ा बनना चाहिए, हमको भी अपना स्टेटस बढ़ाना चाहिए. तो वो सब थिंकिंग में वो स्लोली स्लोली आदत पड़ गई. तो 8, 9, 10 पूरा मैंने स्मोक करते हुए निकाल दिया. फिर जैसे मैं कॉलेज में पहुंचा तो वहां पे फ्रीडम मिल गया. कॉलेज में कैसा है कि कंपलसरी नहीं रहता लेक्चर्स या कोई टाइमिंग फिक्स नहीं जैसे स्कूल में रहते हैं. जी. तो वो फ्रीडम मिल गया. फिर वहाँ पे अलग थोड़े फ्रेंड सर्कल मिल गए, तो उनके साथ में फिर स्लोली स्लोली हम लोग ने जो अलग अलग तरीके के ड्रग्स है उसके नशा करना स्टार्ट कर दिया. फॉर एग्जांपल चरस, गांजा, ये सब जो रहता है. तो वो मतलब पढ़ाई में भी मैं ठीक था. वो टाइम पे मैंने अपना जो डिप्लोमा है वो अच्छे से पास आउट किया विद 78%, बिकॉज मैं इतना स्पॉइल नहीं हुआ था. नशा भी करता था, पढ़ाई भी करता था, बैलेंस करके चल रहा था. बट जैसे जैसे मेरा स्टडीज़ कंप्लीट होने लगा, मैंने डिप्लोमा पास आउट किया, मुझे LNT लासन एंड टुब्रो में इंटरव्यू में मैं सेलेक्ट हो गया एंड अच्छे मार्क्स आए, तो थोड़ा सा मुझे वहाँ पे ना मेरा एक ईगो हाई हो गया बहुत. बिकॉज इस मेरे आज जो एडिक्शन है उसमें मेरे ईगो का भी बहुत सपोर्ट है. कि अभी तो क्या है, मैं एकदम अच्छे से हो गया हूँ, मैंने सब कुछ अचीव कर लिया है, लाइफ अभी मेरे लिए बहुत इजी हो गई है इतने कम एज में भी. वहाँ पे मैंने ज्वाइन किया, सैलरी भी मिलने लगी स्टाइफंड के जैसा.
तो अपने पैसे से फिर और ज़्यादा नशा करने लगा। फिर स्लोली स्लोली इसी पीरियड में मेरा नशा भी बढ़ता गया। फिर कभी कभी मैं नशा करके मेरी शिफ्ट पे जाता था, हमारे वहाँ पे शिफ्ट वाइज होता था, तो मैं पहले ही नशा करके शिफ्ट पे जाता था। तो उसमें क्या होना है कि धीरे धीरे सा धीरे धीरे मेरे वर्क पे भी इफेक्ट पड़ना ही है जी, ऑब्वियसली वो दिखेगा सामने वाले को, मुझे नहीं लगेगा, मुझे फील नहीं होगा, बिकॉज मैं इतना डिनाइल में हो कि मुझे कुछ फील नहीं होता। मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं एक एडिक्ट बन चुका हूँ, मैं एक ड्रग एडिक्ट हो गया हूँ, मुझे कोई इस चीज़ से प्रॉब्लम हो रही है, बट सामने वाला वो नोटिस कर लेता है। आपको ऐसा लगता है कि डिनाइल एक कॉमन पार्ट बन चुका है एडिक्शन का, लाइक कोई भी अगर एडिक्टेड है किसी चीज़ से? डिनाइल जो है वो बहुत मेजर पार्ट है एडिक्शन का एक्चुअली, बिकॉज आज की तारीख में भी जितने एडिक्ट आपको मिलेंगे उसमें से 99% एडिक्ट कभी एक्सेप्ट नहीं करते करेक्ट कि मैं एडिक्ट बन गया हूँ या मुझे कोई प्रॉब्लम है या उससे मुझे मेरी पर्सनल या फिर दूसरी किसी लाइफ को या दूसरे किसी फैमिली मेम्बर को उससे प्रॉब्लम हो रहा है, वो एक्सेप्ट नहीं करते और इसी वजह से वो रुकते नहीं है। और आपके साथ जो आप कह रहे थे बचपन में बहुत ज़्यादा सख्ती थी कि बाहर मत जाओ या खेलो मत, आपको ये लगता है कि दैट प्लेड अ रोल इन द फैक्ट कि अब आगे जाके आपने यूज़ शुरू किया? यस यस, बिकॉज जो 10th तक मेरे फैमिली की तरफ से मेरे पे रिस्ट्रिक्शंस थे और जैसे ही मैं फर्स्ट ईयर में गया तो वो रिस्ट्रिक्शंस खुल गए जी, बिकॉज कॉलेज का टाइमिंग एडजस्ट हो जाता था, बंक्स हो जाते थे, थोड़ा लेट हो जाए तो घर पे बोल सकते थे कि कुछ कॉलेज में काम था, प्रैक्टिकल्स थे, इस वजह से लेट हुआ, एंड वो लोग इस चीज़ को क्या वेरीफाई भी नहीं करते थे उतना। बट स्कूल में कैसा एक फिक्स टाइम ही रहता है, वो घर वालों को भी मालूम है, तो वो फ्रीडम की वजह से वो मतलब जो फ्रीडम मिला मैंने उसको बहुत ज़्यादा मिसयूज़ कर लिया और वो मुझे उस टाइम पे रियलाइज नहीं हुआ। तो इफ़ यू हैड टू गिव एडवाइस लाइक किसी भी यंग एडल्ट के पेरेंट को कि उनका बिहेवियर उनके बच्चों के साथ कैसा होना चाहिए टू मेक श्योर दैट ना ही उनको इतनी ज़्यादा फ्रीडम मिले कि वो बिल्कुल ही यू नो दे लूज देयर माइंड, ना ही उनको इतनी सख्ती मिले कि उनको ये लगने लगे कि घर पे मुझे अच्छा नहीं लगता, तो व्हाट वुड यू से टू देम? इसलिए मैं पेरेंट्स को ये बोलूंगा कि थोड़ा सा अपने बच्चों लोग को समझे, उनके साथ एक फ्रेंडली नेचर बना के रखे, एक फ्रेंडली रिलेशन बना के रखे, ताकि उनको क्या आपके लिए आपके अंदर उनके अंदर आपके लिए डर भी नहीं होना चाहिए और रिस्पेक्ट होनी चाहिए। तो क्या है कि बच्चे लोग कुछ भी रहता है तो अपने घर पे आके अपने पेरेंट्स से शेयर कर सकते हैं। जी फर्स्ट ऑफ ऑल जो शेयरिंग पार्ट है वो नहीं होता है मेरी फैमिली में, मेरे साथ में नहीं हुआ। इंडियन फैमिलीज में ज़्यादातर वो शेयरिंग वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि जब बच्चा स्कूल में या कॉलेज में जो भी उसके बाद एक्सवाइजी होता है घर पर आके अपने मॉम या अपने डैड के साथ शेयर करेगा तो वो लोग उसको थोड़ा प्रॉपर उस चीज़ में समझा सकते हैं, गाइड कर सकते हैं, तो बच्चा भी सही रहेगा, फैमिली भी सही रहेगी। अब बेसिकली काफ़ी सारे इंडियन फैमिलीज में क्या होता है कि हस्बैंड वाइफ के अपने झगड़े चालू है या उनकी अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, अभी आज के डेट में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, फैमिली को संभालना, फाइनेंशियल इश्यूज़ काफ़ी सारे होते हैं, तो वो चक्कर में क्या होता है कि फैमिली है ना बच्चों पे ध्यान नहीं देती है, वो निग्लेक्ट हो जाते हैं। उनका क्या स्कूल कॉलेज में एडमिशन करा दिया, कोचिंग लगा दी, बुक्स एंड ऑल सब ला के दे दिया, वो अपना करें, हम अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज में अपने काम में बिजी है, होना बहुत ज़रूरी है बच्चों की लाइफ में। वो वहाँ पर जो बोलते हैं ना उनको इग्नोरेंस मिल जाता है ना, तो वो भी काफ़ी मेजर रोल है ताकि बच्चे लोग थोड़ा आउट ऑफ द वे निकल जाते हैं। और आपका जो जो जर्नी था एडिक्शन के साथ जब स्टार्ट हुआ, ऑब्वियसली आपके पेरेंट्स को पता चला बिकॉज आप रिहैब भी गए, तो उन पे आपके हिसाब से उन पे इमोशनली एंड मेंटली आपके अगर कोई सिबलिंग्स भी हैं घर पे छोटे तो कैसे इम्पैक्ट पड़ा अकॉर्डिंग टू यू? अभी ऐसा हुआ कि मैंने जब मेरा एडिक्शन स्टार्ट किया तो घर पे किसी को पता नहीं चला, बिकॉज मैं इतना प्रॉपर प्रैक्टिकली प्रिपेयर होके घर पे जाता था कि किसको पता ना चले। मेरा अल्कोहल इतना ज़्यादा एडिक्शन था नहीं और ये जो दूसरे ड्रग्स का एडिक्शन है उसमें क्या स्मेल आती नहीं है, करेक्ट, तो वो उनको इतनी जल्दी पता नहीं चला। तो मेरा ऐसे ही चलते गया, 2-4 साल 6 साल निकल गए हिंदुस्तान। पहले मैंने LNT में लासन एंड टुब्रो में जॉब किया, वो 1 साल में छूट गया जी, फिर आपकी एडिक्शन की ही वजह से। फिर सेकंड मुझे जॉब मिला हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड में, तो वो भी मेरा 1 साल 14 महीने कुछ किया, बाद में वहाँ पे भी मेरी परफॉर्मेंस ख़राब होने लगी, उन्होंने मुझे निकाल दिया। सेकंड जॉब मेरा छूटा तब थोड़ा घर पे प्रॉब्लम्स होने लगी, तब तक उनको पता नहीं था मेरे एडिक्शन के बारे में। और आपकी उम्र क्या थी अराउंड वो टाइम पे? मेरी उम्र थी 21, 2004-2005 का मैटर है, तो उनको इतना पता नहीं चला। बट अभी मेरा उस टाइम पे ईगो बढ़ गया था, मैं खुद कमा रहा हूँ,
मेरे पास मेरे बैंक में पैसे हैं, अब घर वाले फिर भी मेरे सर पे चढ़ के बैठे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं मुझे, तो मैंने गुस्से में झगड़ा कर लिया और घर छोड़ दिया। अच्छा। मैं वहीं पे वाशी में एक जगह पे पीजी में घर लेके वहाँ रहने लगा, तो वहाँ पूरा फ्रीडम मिल गया मुझे। फिर क्या है, वो मेरा जो घर था वही मेरा नशे का अड्डा बन गया, मैं भी वहीं नशा कर रहा हूँ, मेरे दोस्त लोग भी वहीं नशा कर रहे हैं। तो ऐसे करके वो एकदम आगे निकलता गया, बट जो लास्ट के मेरे 4 साल थे, 3 साल पकड़ा, वो एकदम वर्स्ट हो गए फिर। एंड फिर थोड़ा सा मैं गलत चीज़ों में भी घुस गया था उस वजह, बिकॉज घर से कोई रिलेशन नहीं, हाय हेलो था बट दूसरा कोई कॉन्टैक्ट, कोई रिलेशन, कोई एक्सपेक्टेशन नहीं थे। अब नशा करना है उसके लिए पैसे चाहिए, फ्री में कोई देगा नहीं। तो उस लिए मैंने जॉब वॉब भी ऑलरेडी पहले छोड़ दिया था, तो मैं थोड़ा सा गलत चीज़ों में चले गया, डेस्परेशन की वजह से। करेक्ट। तो गलत काम, थोड़े से गलत चीज़ों में मैं चला गया, जिस वजह से मैं वहाँ से पैसा कमाने लगा। फिर मेरा जो फाइनेंशियल इशू था वो सॉल्व हो गया, डेली के मेरे पास कम से कम 4 से 5 हज़ार रुपये आ जाते थे इवनिंग में। तो फिर अपना 4-5 हज़ार रुपये मतलब बहुत हो गया मेरे लिए। 2-4 दोस्तों को लिया, गए नशा किए, रात रात भर इन्जॉय किया, वीकेंड्स इन्जॉय किए, कहीं बाहर निकल गए, गोवा लोनावला किसी के फार्म हाउस पे। तो वो टाइम तक किसी को कुछ मालूम नहीं था, बट फाइनली एक टाइम ऐसा हुआ कि 2008 की ही बात है, नवंबर मंथ की, मेरी ग्रैंड मदर है वो मेरे से बहुत अटैच्ड है, एंड मुझे नॉनवेज उसके हाथ का बना हुआ बहुत पसंद है। तो वो टाइम पे मेरी दादी ने मुझे फ़ोन किया, बोला कि कहाँ पे है तू? मैंने बोला वाशी में ही हूँ। तो बोली मैंने तेरे लिए नॉनवेज बनाया, अगर खाने का रहेगा तो आ जा। सो आई सेड ओके फाइन। तो और मेरा क्या हुआ कि मैं 2-3 दिन से मैंने ना ड्रग्स कम्प्लीटली बंद किए थे वो टाइम पे। मैं खाली अल्कोहल पी रहा था, बिकॉज मैं खुद परेशान हो गया था। रियलाइज होता है एडिक्शन में, बट समझ में नहीं आता कि कैसे छोड़ना है। तो मैंने वो 3 दिन के लिए बंद किया था, खाली अल्कोहल अपना रोज शाम को दोस्तों के साथ बैठ के गार्डन में कहीं 1-2 बॉटल बियर पिया, फिर घर पे जाके सो गए। तो मेरा हो चुका था जस्ट। फिर मैं घर पे गया तो खाना वाना खाया मैंने अच्छे से भरपेट, एंड जस्ट मैं डाइनिंग हॉल में खड़े रहकर टीवी का चैनल चेंज करने लगा, वो टाइम पे मुझे फिट्स आ गई, कन्वर्जेंस आ गए, एंड मैं एकदम से गिर पड़ा नीचे। तो तब तक घर वालों को समझा नहीं, वो सोचे क्या हो गया इसको, तो फिर ऐसे तैसे कि कहीं से एम्बुलेंस का अरेंजमेंट करवा के मुझे हॉस्पिटलाइज किया। तो मुझे वहाँ पे विड्रॉल्स और हेलुसिनेशन स्टार्ट हो गए ड्रग्स के। तो तभी फिर वहाँ डॉक्टरों ने फाइंड आउट किया, मेरा सब सीटी स्कैन, एमआरआई, बहुत सारे टेस्ट कराए, मेरा ये पूरा उंगलियाँ जली हुई थी वो ब्राउन शुगर का नशा कर करके, क्योंकि वो हम लोग सिल्वर फॉइल पे लेते हैं वो। अच्छा। वैक्स की मैच बॉक्स से, मैचेस से। तो तभी फिर वो डॉक्टरों ने सब पूरा निकाला मेरा, बताया कि ये ऐसे ऐसे सब एडिक्शन में चला गया है, तो अभी हम लोग इसकी कंडीशन भी काफ़ी क्रिटिकल है। मैं एकदम, मेरा वेट जो है 40 kg हो गया था, इतना मैंने नशा करता था, मतलब मैं खाना पीना मैंने छोड़ दिया था, मैं खाली नशा कर रहा था। तो डॉक्टरों ने वहाँ पे फिर सब मेरा ट्रीटमेंट किया, मेरे 3 हॉस्पिटल्स चेंज हुए, पिछले दोनों हॉस्पिटल्स ने बोल दिया हम लोग कुछ नहीं कर सकते इसके लिए, इसका टाइम आ गया है। तो फाइनली 3rd हॉस्पिटल में काफ़ी दिन, ऑलमोस्ट 15 दिन के बाद थोड़ा सा मेरे बॉडी ने रिकवर करना स्टार्ट किया, फिर थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ, थोड़ा फिर मैं फिजिकली स्टेबल हो चुका था। फिर तभी मेरे डॉक्टर्स ने मेरे पेरेंट्स को सजेस्ट किया कि इसको आप यहाँ से डिस्चार्ज करके घर पे लेके मत जाइए, इसको किसी रिहैब में एडमिट करिए, बिकॉज इसकी हालत बहुत क्रिटिकल है अभी भी, ऐसा नहीं कि नहीं है। तो इमीजिएट फिर 24 आवर्स में मेरे घर वालों ने जैसे तैसे फाइंड आउट करके मुझे अलीबाग में एक रिहाब है वहाँ रातों रात शिफ्ट करा दिया, हॉस्पिटल से पिकअप करवा के। और ऐसा कोई पॉइंट था जब चल रहा था आपका ड्रग इनटेक, ऐसा कोई पॉइंट था जहाँ पे आपको लगा कि अब बस मुझे नहीं करना अभी है? बहुत बार हुआ। लास्ट के जो मेरे 2-3 साल थे बहुत बार हो गया, बिकॉज मेरा बॉडी का लेवल ऐसा हो गया था कि मैं मल्टीपल ड्रग्स का नशा कर रहा हूँ, पर मुझे वो नशा 15-20 मिनट के बाद ख़त्म हो रहा है मेरे बॉडी में। जो नशा मेरे बॉडी में 2-2, 3-3 घंटे पूरी रात भर रहता था, वो 15-20 मिनट के बाद, आधे घंटे के बाद ख़त्म हो रहा है, मैं न्यूट्रल हो रहा हूँ एकदम। तो मैं परेशान हो गया था कितना नशा करूँ, बट नशा कर करके भी नशा नहीं हो रहा, मैं ऐसा 4-5 ड्रग्स एक साथ लेके बैठ के मैं कर रहा हूँ। तो वो टाइम बहुत रियलाइज़ हुआ कि यार अभी कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, वो ट्रिप नहीं मिल रही है, वो किक नहीं मिल रही है पहले वाली, अभी छोड़ देता हूँ। बट ऐसा रहता है कि 2-3 दिन उसको सिर्फ हम लोग रोक पाते हैं, बट जो क्रेविंग्स होती है वो इतनी बेकार होती है कि गला सूख जाता है, रात भर नींद नहीं आती है,
दो दो तीन तीन दिन मैं बिना नींद के निकला हूँ, माइंड डिस्टर्ब हो जाता है, क्या करूँ क्या नहीं करूँ कुछ समझ में नहीं आता, टोटल अनमैनेजेबल हो जाता था मैं। बट नहीं रह सकते फाइनली उसके बिना, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन दिन का गैप, फिर बाद में वो करो, फिर वही सेम प्रॉब्लम, 15-20 मिनट का नशा हो रहा है। तो लास्ट के 2 साल तो मेरा स्ट्रगल ही चल रहा था कि मुझे नशा क्यों नहीं हो रहा है। ओके, तो आप जब रिहाब गए थे तब जो रिहैबिलिटेशन का जो इमेज है इन टीवीज एंड मूवीज वो बहुत अलग है फ्रॉम रियल लाइफ। तो आपको फिजिकली भी विथड्रॉल सिम्टम्स हुए होंगे, आपको इमोशनली भी ट्रॉमा हुआ होगा, क्योंकि रियलाइजेशन होता है जब वो नशा उतरता है, आई एम श्योर कि मैंने क्या किया है इतने सालों में अपनी लाइफ के साथ। तो आपका रिहैबिलिटेशन का एक्सपीरियंस कैसे था? डिड यू मेक एनी फ्रेंड्स, कोई दोस्त बने हों आपके रिहैब में? तो व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस लाइक? भी जब मैं रिहैब में एडमिट हुआ था दिसंबर 2008 में, तो 10-12 डेज तो मैं वहाँ पे डिटॉक्स में ही था। वहाँ पे एक रूम होता है डिटॉक्स, अच्छा, वहाँ पे खाली के अपना रेस्ट लेना है, मेडिकेशंस ट्रीटमेंट ये सब चालू रहता है, टाइम पे खाना वाना ये सब होता है। तो वहाँ पे मैं 10-12 दिन था, तो वहाँ से फिर धीरे धीरे थोड़ा सा मुझे फील होने लगा, मैं खाना अच्छे से खाने लगा, रात में मुझे बिना किसी नशे के सुकून की नींद आने लगी, सुबह उठता था तो मैं फ्रेश उठने लगा। और ये चीज़ मैंने कभी उम्मीद नहीं रखी थी मेरी लाइफ में, जो मेरा एडिक्शन के टाइम की लाइफ थी, कि मुझे ऐसा सुकून कभी लाइफ में मिलेगा। मैंने सुकून मेरा मेरे नशे को ही ले लिया था, और मैंने ये माइंडसेट बना लिया था कि अगर मैं ऐसे ही नशा करते करते अगर मर भी गया तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज मैंने मेरी ज़िंदगी जी ली और ज़ोरों से ज़्यादा इन्जॉय कर रहा हूँ मैं उसको। ऐसा नेगेटिव माइंडसेट हो गया था। बट वो फिर जब डिटॉक्स कम्प्लीट हुआ, फिर जब मैं फ्लोर पर गया, तो वहाँ कैसे डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज सेशंस रहते हैं, योगा मेडिटेशन काउंसलिंग एंगर मैनेजमेंट रहता है, शेयरिंग सेशंस रहता है। तो उसमें फिर धीरे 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 ये जो मैंने आपको अब तक बताया वो मुझे वहाँ पे रियलाइज़ होना स्टार्ट हुआ कि मैं क्या हूँ, मेरा बैकग्राउंड क्या है, मैं कैसे ये सब नशे में चला गया और मैं आज कितना नुकसान कर लिया। और रिहैब में मेरे को मुझे फिज़िकल लॉस बहुत हुआ है, बिकॉज जब भी मैं वहाँ पे पहुँचा तो मेरा ये हाथ राइट हैंड पैरालाइज्ड हो गया था, अच्छा, नशा कर करके। इसमें से रिकवर होने में ऑलमोस्ट मुझे 6 महीने लगे। वहाँ पे तो एक डॉक्टर ने ये भी बोल दिया था कि इसका अब कुछ नहीं हो सकता, तो एक हाथ से अपने आप को अपाहिज समझ लें, मतलब ये हाथ मेरा उठता भी नहीं था, मुझे ऐसे उठा के रखना पड़ता था, खाना भी मैं लेफ्ट हैंड से खाता था। बट वो स्लोली वहाँ पे फिजियोथेरेपी और थोड़ा सा मालिश वालिश से वो स्लोली मेरा हाथ ठीक होने लगा। उसमें से रिकवर हुआ तो फिर मुझे वहाँ पे ट्यूबरकुलोसिस हो गया, यहाँ पे कॉक्स बोलते हैं जिसको। तो उधर मेरा जो मैंने 6 महीने में अच्छा खासा वेट पुट ऑन किया था, वो 60 kg हो गया था, वो ट्यूबरकुलोसिस से वापस डाउन हो गया, बिलो 50 हो गया। फिर उसका ट्रीटमेंट ऑपरेशन हुआ, फिर उसका मेडिकेशन चलने लगा, फिर वो 6-8 महीना चला। तो ऑलमोस्ट मैंने वहाँ पे जो 1.5 साल रहते हैं ना, मैंने फिजिकल पेन बहुत बेयर किया और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल मैं खुद हूँ। लास्ट में मेरा ये शोल्डर भी डिसलोकेट हो गया, वहाँ पे हम लोग क्रिकेट खेल रहे थे तो बॉलिंग करते करते ये शोल्डर डिसलोकेट हो गया। और जबकि मेरा हिस्ट्री ऐसा है कि मेरे फैमिली ने मुझे बचपन में इतना अच्छे से खिलाया पिलाया कि मुझे हेल्थ इश्यू कभी नहीं हुए, कभी मैं बीमार नहीं पड़ा, कभी मुझे हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होना पड़ा इतने सालों में। बट ये जो मैंने एडिक्शन ने मुझे ऐसी ऐसी जगह दिखा दी है जो मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं की थी। और ऐसी कोई चीज़ है जो एडिक्शन की वजह से आप ऐसा कहेंगे कि एक ऐसा इम्पैक्ट हुआ आपकी लाइफ पे कि वो ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी, चाहे वो नेगेटिव चीज़ हो या पॉजिटिव, मतलब कुछ भी, इट कुड बी समथिंग फिजिकल, जैसे आप कह रहे थे आपका हैंड पैरालाइज हो तो ठीक हो गया, बट ऐसी कोई चीज़ जो एडिक्शन की वजह से हुई है ना, आपको ऐसा लगता है कि वो ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी? यस, दो चीज़ है मेरे साथ में, वो मुझे आज भी फील होती है। एक ऐसा था कि मेरा जो कॉलेज में ग्रुप था, हम लोग 5-6 लोग का फ्रेंड था, तो हम लोग सब टॉपर थे हमारे बैच के, हम लोग में हमेशा कंपटीशन होता था कि कौन फर्स्ट कौन सेकंड कौन थर्ड। तो उन सब में फिर भी मैं ही टॉपर रहता था, बिकॉज मैंने मेरे क्लास में फर्स्ट रैंक से मैंने मेरा डिप्लोमा कंप्लीट किया था। तो आज जो मेरे पीछे वाले को देखता हूँ वो सब सेट हो गए, शादी हो गई, कोई दुबई में है, कोई कहीं पर है, कोई टीम लीडर बन गया है अच्छा खासा, वो लोग सेटल डाउन हो गए। तो वो मेरा एजुकेशन को मैंने वहीं से ख़त्म कर दिया, मेरे एडिक्शन से। आज मेरी उस सर्टिफिकेट का, उस डिग्री का कोई वैल्यू नहीं है, वो कागज़ का टुकड़ा है। तो वो एक चीज़ मुझे थोड़ी फील होती है। वो मेरे फ्रेंड्स आज भी कांटेक्ट में है मेरे, ऐसा नहीं है, बट
ठीक है अभी अच्छा है उनके, मुझे तो अच्छा लगता है उनको देख के, बट मुझे अपने आप को देख के फिर बुरा लगता है. वो एक चीज़ है. सेकंड थिंग कि मैं स्कूल से ही, मुझे क्रिकेट का बहुत ज़्यादा क्रेज था एंड वो टाइम पे मैं अच्छा प्लेयर भी था. तो आज से ऐसा हो गया कि मेरा ये शोल्डर डिसलोकेटेड, तो मैं क्रिकेट नहीं खेल सकता हूँ. मैं अच्छा ऑलराउंडर बैट्समैन बॉलर रह चुका हूँ, बट आज मैं बॉलिंग क्या, मैं थ्रो भी नहीं कर सकता हूँ. तो ये दो चीज़ मुझे बहुत फील होती है. और ये स्टेटमेंट मैंने बहुत जगहों पे पढ़ा है, व्हेन जब मैं आर्टिकल्स वगैरह पढ़ती हूँ ड्रग एडिक्शन के बारे में, कि रिकवरी इज अ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस. यस यस. तो व्हाट इज योर आइडियाज अबाउट दिस? बिकॉज जो रिहैब में प्रोग्राम होता है ना, वो खाली रिहैब के टाइम ऑफ पीरियड के लिए नहीं होता है कि आपने वहाँ पे 6 महीना निकाला, 1 साल निकाला, 2 साल निकाला. वो जो प्रोग्राम है आपको लाइफ लॉन्ग के लिए फॉलो करना पड़ेगा रिहैब से बाहर आने के बाद भी, तभी आप सोब्राइटी में कंटिन्यू रह सकते हो. या ऐसा, ये कोई ऐसा मतलब बोलते हैं ना, स्कूल का या कॉलेज का कोई सर्टिफिकेशन नहीं है जो मैंने एडमिशन लिया, स्टडी किया, फर्स्ट क्लास से सेकेंड क्लास से पास हुआ और हो गया, अब आगे मुझे उस चीज़ को वापस रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है. ऐसा नहीं होता. ये चीज़ जो है रिकवरी, वो लाइफ लॉन्ग हमें मेंटेन करके रखनी पड़ती है. बिकॉज हमारे अंदर जो कैरेक्टर डिफेक्ट्स होते हैं, एटीट्यूड्स प्रॉब्लम होते हैं, ईगो प्रॉब्लम होते हैं, डिनायल फैक्टर होता है, ये हमारा कभी भी ऊपर आ सकता है, बाहर आ सकता है. जी, तो उसको कंट्रोल में रखने के लिए हमें प्रोग्राम को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है. रिहैब से बाहर निकलने के बाद भी मीटिंग्स होते हैं एल्कोहलिक एनोनिमस के और नार्कोटिक्स एनोनिमस के, वो हर जगह पे कहीं पे भी मिलेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं. तो वो मीटिंग्स अटेंड करना बहुत ज़रूरी है. ओके. वो हमारे नियर बाई सर्कल में हमको एवरी वीक 4 से 5 मीटिंग्स मिल जाएंगी. प्लस जहाँ से मैंने रिहैब किया है वो जगह पे मुझे एक पर्टिकुलर टाइम पे जाके वहाँ पे विजिट करना बहुत ज़रूरी है. मेरी रिहैब के बाहर की ज़िंदगी में मेरी लाइफ कैसे चल रही है, वो वहाँ पे मेरे जो काउंसलर्स या जो भी रहेंगे सीनियर्स, उनके साथ में मुझे शेयर करना बहुत ज़रूरी है. बिकॉज ये सब चीज़ हम लोग जो एडिक्ट लोग रहते हैं ना, दबा के रखते हैं अंदर. हमारी फीलिंग्स को सप्रेस करते रहते, फिर बाद में वो ब्लास्ट हो जाती है. तो वो हम जैसे जो इसी बैकग्राउंड के लोग हैं, उनके साथ ही हम लोग जाके ये शेयर कर सकते हैं और वही लोग इस चीज़ को समझ सकते हैं और उसमें रास्ता भी वही दिखा सकते हैं. मैं अगर किसी नॉर्मल आदमी के पास जाके ये सब चीज़ शेयर करूँगा तो वो या तो सोचेगा कि मैं पागल हो गया हूँ, उसके दिमाग में कुछ जाने वाली नहीं है. तो वो इसलिए वो मीटिंग्स, रिहैब का फॉलोअप एंड प्लस बुक्स भी बहुत सारी आती है, हमारी लिटरेचर्स आते हैं. तो वो रेगुलर रीडिंग राइटिंग हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. तो आप लोग का मतलब ऐसे कह सकते हैं कि खुद की एक छोटी सी कम्युनिटी बनी है जहाँ पे सब सबको समझते हैं. नो जजमेंट. दैट्स वेरी नाइस. एंड आपको ऐसा, आप आई थिंक आपने मुझे बताया कि 12 साल हो गए आपको सोबर होकर. तो उन 12 सालों में आपको ऐसे कभी लगा लाइक एक वीक पॉइंट आया जहाँ पे आपने सोचा हो गया रिलैप्स? तो ऐसा कभी टाइम आया? एंड हाउ डिड यू कॉन्कर दैट, लाइक हाउ डिड यू डील विद इट? बहुत बार ऐसा हुआ. अभी देखिए, लाइफ है ये, आप लोग की भी लाइफ है, मेरी भी लाइफ है. प्रॉब्लम्स आती रहती है, अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, टेंशन आते रहते हैं. तो वैसा मेरे साथ भी कई बार हुआ. तो बहुत बार ऐसा फील हुआ कि अब बस हो गया, अब मैं गिव अप कर देता हूँ, अब मेरे से नहीं हो रहा है. लेकिन मैंने सिर्फ उस वो जो थॉट आया, मैंने उसको एक्शन में कभी आज तक डाला नहीं. इसलिए मैं अब तक सोबर हूँ, इसलिए मैं आज भी बोल रहा हूँ कि मुझे 12 साल हो गए. तो उस सिचुएशन पर मैं क्या करता हूँ कि मैं एक पॉज ले लेता हूँ और अपनी जो पास्ट लाइफ है उसके बारे में सोचता हूँ. एक रिवाइंड या फ्लैशबैक बोल सकते हो आप, वहाँ पे चले आता हूँ. फिर वो सब चीज़ सोचने लग जाता हूँ कि क्या था, क्या हो गया, रिहैब में आया, अब मेरे इतने साल से मैं सोबर हूँ, आज मेरे ऊपर कितने सारे लोग डिपेंड है, आज मैंने कितने लोगों को हेल्प कर दी सोबराइटी में. तो मुझे ये ज़रा से प्रॉब्लम से भाग के नशा करने में या गिव अप करने में मेरा कोई फ़ायदा नहीं है. करेक्ट. मैं जब इतना लड़के, इतना अपने आप को स्ट्रगल करके, इतना फिजिकल मेंटल पेन बेयर करके जब निकला हूँ, तो वापस क्यों मैं उस गंदगी में, उस दलदल में जाऊँ? तो वो पॉज में मैं ये सारी चीज़ सोचता हूँ. अभी थोड़ा सा एक 10-15 मिनट के लिए मेडिटेट करता हूँ सुकून में, कहीं पे बैठ जाता हूँ या हेडफोन पे मेडिटेशन के गाने लगा के सुनता हूँ, थोड़ा सा माइंड कूल डाउन हो जाता है, फ्रेश हो जाता है. फिर जो सिचुएशन है, जो प्रॉब्लम है, उसको टैकल करना स्टार्ट कर देता हूँ. ये सिंपल तरीका है. या फिर मेरे साथ, मेरा जो कोई हमारे एडिक्स कंपनी में से ही जो कोई ब्रदर है, मेरा भाई है, तो उसके हाथ में शेयरिंग कर लेता हूँ
या तो उसको मैं मिल के कर लेता हूँ या वो दूर है तो मैं उसको फ़ोन पे उससे बात करके अपना जो सिचुएशन है प्रॉब्लम है वो शेयर कर लेता हूँ, तो उससे मुझे थोड़ा बहुत फीडबैक मिल जाता है, शेयर करता हूँ तो मुझे हल्का फील होता है। और आप जब रिहाब से वापस आए, जब आपका ख़त्म हो गया, आप कितने टाइम तक थे रिहाब में? मैं टोटल 4 साल था वहाँ पे। 4 साल, तो आप जब 4 साल के बाद फाइनली आप हील होके वापस आए, तो आपको कब ऐसा लगा कि मुझे भी यही चीज़ करनी है, मुझे और लोगों को हेल्प करना है टू रिकवर फ्रॉम व्हाट आई वेंट थ्रू? यस, मैं देखिए 18 महीना मैं वहाँ पे एडमिट था एज अ पेशेंट, फिर उसके बाद जो लास्ट के 2.5 साल थे वहाँ पे मैं एज अ काउंसलर मैंने वहाँ पे सर्विस दी। फिर मैं जब वहाँ से 2012 में निकला तो मेरे पास कुछ जॉब वगैरह कुछ नहीं था, मैं बहुत स्ट्रगल कर रहा था, मैं रियल इस्टेट का काम करता था, मैंने जो अपना ये फन फेयर रहते हैं वहाँ पे कैलेंडर तक बेचे हैं, बिकॉज रिहाब में मैंने इतना सीख लिया था कि मुझे आइडल नहीं बैठना है, मुझे कुछ भी काम करना है, मैं उससे 2 रुपये कमाऊँ या नहीं कमाऊँ, खाली बैठूंगा तो वापस माइंड में नेगेटिव थॉट्स आएंगे, फिर मैं ख़राब होना शुरू हो जाऊँगा। तो मैंने वो 1 साल ऐसे निकाल लिए, फिर फाइनली मैं गया मेरे आंटी के पास, वो कोल्हापुर में रहती है, तो वहाँ पे उनका मेडिसिंस का बिजनेस है, होलसेल मेडिसिंस का, तो मैंने वहाँ पे बैठना शुरू किया। बट वो क्या खाली बैठने वाला काम था, एक टेबल और चेयर है, बैठो, फ़ोन पे ऑर्डर्स देंगे, ऑर्डर्स लो, स्टाफ को दे दो, वो निकाल के उसको डिस्पैच करेंगे। 1 साल मैंने वहाँ पे ईमानदारी से किया अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठाई, सब काम 2 महीने में सीख के भी लिया, बट मज़ा नहीं आ रहा था बिकॉज हम लोग हार्डवर्क वाले लोग हैं। फिर फाइनली 2014 दिसंबर में मेरे जो पहचान के लोग थे उसमें से एक ने मुझे कांटेक्ट किया, बोला कि ऐसे ऐसे मलाड में एक रिहैब है, वहाँ पे काउंसलर नहीं है, तो सर आप इंटरेस्टेड हो क्या? तो मैं बात करता हूँ हमारे बॉस से, तो मैंने बोला ठीक है मुझे हफ्ते भर का टाइम दे, मैं सोचता हूँ, बिकॉज मेरा कोई प्लान नहीं है अभी, तो मैं फिर सोचा, फिर थोड़ा डिस्कस भी किया मेरी फैमिली के साथ में, तो वो बोले ठीक है ना कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर तुमको वहाँ पे अच्छा जॉब मिल रहा है और वही तुम्हारा अभी काफ़ी बैकग्राउंड भी है, तो उन लोग ने बोला ठीक है। फिर मैं आ गया मलाड, मैं फिर यहाँ पे 1 साल जॉब किया, देन उसके बाद फिर वहाँ पे थोड़े इश्यूज हुए तो मैंने वो जॉब छोड़ दिया, फिर वापस मैं आइडल हो चुका था, देन फिर मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना मैं अपना खुद का चालू कर लूँ। तो फिर मैंने दिसंबर 2015 में मैंने ये अपना निर्वेद फाउंडेशन स्टार्ट किया और तब से ये अभी तक कंटिन्यू है। बहुत अच्छा फाउंडेशन स्टार्ट किया आपने, आई थिंक आपके खुद की एक्सपीरियंसेस को साथ में लेकर चल के और लोगों को हेल्प करना इज अ वेरी ग्रेट थिंग। और आपको क्या लगता है कि अगर अभी हमारे लिसनर्स में से जो सुन रहा है, इफ़ बाय एनी चांस समबडी इज अडिक्टेड और इज़ यूजिंग, तो आपके हिसाब से खुद में कैसे आइडेंटिफाई करना चाहिए कि ओके आई नीड हेल्प, यू नो, एंड किसको अप्रोच करना चाहिए? नहीं देखिए, अगर उनको ऐसा किसी को प्रॉब्लम है या ऐसा फील होता है सो दे कैन कॉन्टैक्ट मी, वो मुझसे बात कर सकते हैं, मैं उनको गाइड करूँगा, उनको हेल्प आउट करूँगा। अगर वो इनिशियल एडिक्शन में है तो वो उनको कहीं एडमिट होने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरे से बात करके काउंसलिंग करके उस चीज़ में से बाहर निकल सकते हैं। और वो मेरा प्रोफेशन है सो उसके लिए मैं 24/7 अवेलेबल हूँ। या अगर बहुत ज़्यादा डीप एडिक्शन में घुस गए हैं वो लोग तो वो बाहर रह के वो नहीं छूटने वाला है, फिर उनको एडमिट होना बहुत ज़रूरी है। और अभी अगर वो स्टेप उठाएंगे तो अच्छा है, बिकॉज आगे ऐसे ही 2-4 साल और निकाल देंगे ना तो ये जो 2-4 साल वेस्ट हो रहे हैं वो अलग, प्लस उनको एडिक्शन की वजह से फिजिकली और मेंटली जितना ज़्यादा लॉस होगा वो अलग। और आपको ऐसे क्या लगता है कि आफ्टर एवरीथिंग यू बीन थ्रू, जितना सब कुछ हो गया अभी तक, आपका मेंटल स्टेट कैसा है? इज देयर स्टिल एनी रेजिड्यू, लाइक आपको अभी भी ऐसा लगता है कि यू नो कभी कभी इज देयर एंग्जाइटी और डिप्रेशन और एनी ऑफ दोज अलोंग दोज लाइंस, या यू आर गुड, यू आर हैप्पी विद वेयर यू आर? आई एम फीलिंग वेरी हैप्पी, आई एम लिविंग अ कंफर्टेबल लाइफ, हैप्पी लाइफ, आई एम फीलिंग प्राउड ऑन माई सेल्फ कि मैं अभी इतना साल 12 साल से नशा नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, एक चीज़ फील होती है कि जो मैंने एडिक्शन में मेरे इतने साल बर्बाद किए उतने टाइम में मैं कहीं और आगे तक पहुँच सकता था, आज मैं नहीं वहाँ पे, बट फिर भी मैंने जो अभी जो दूसरी लाइन मेरी चॉइस की है डे एडिक्शन सेंटर की, सो वहाँ पे भी मुझे काफ़ी सारी ब्लेसिंग्स मिल रही है। मेरे यहाँ पे पेशेंट्स आते हैं, वो एडमिट होते हैं, ट्रीटमेंट लेते हैं, आज बाहर जाके वो सोबर है, क्लीन है, आज वो लाइफ में प्रोग्रेस कर रहे हैं, तो उनकी फैमिलीज़ भी काफ़ी खुश है, वो पेशेंट्स भी काफ़ी खुश है, आज सब कॉन्टेक्ट में है, तो वो भी एक मुझे अच्छा लगता है। और दिस इज़ माई फाइनल क्वेश्चन आपसे, आपको
करेज एंड हौसला कहाँ से आया? लाइक व्हाट वाज द वन थिंग, अगर आप रिहाब में थे, जो आप बार बार इमेजिन करते थे टू कीप यू गोइंग? यू नो, वाज इट फैमिली, वाज इट अ स्पिरिचुअल कनेक्शन विद गॉड, वाज इट योर फ्रेंड्स, वाज इट योर सेल्फ? आपको व्हाट वाज द वन थिंग दैट केप्ट यू गोइंग? ओके, ये मुझे रिहाब में ही रियलाइज हुआ, बिकॉज आई सेड कि डिनाइल फैक्टर जो रहता है, वो डिनाइल की वजह से मेरे जो मैं यूजिंग टाइम था वो टाइम पे मैं कभी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था, रियलाइज़ नहीं कर पा रहा था। रिहैब में जाने के बाद नशा नहीं मिलता है और धीरे धीरे जो बॉडी हमारी डिटॉक्सिफाई होती है, फिजिकली रिकवर होती है, तो हमें मालूम पड़ने लगता है कि आईने में देखते अपनी शक्ल तो ज़रा बेहतर लगती है देख के। तो पहले ऐसे हो गई थी कि कोई डरावना भूत सामने खड़ा है, पूरे डार्क सर्कल्स आँखें अंदर, ये पूरे गाल पचक गए हैं, पूरी हड्डियाँ दिख रही है, तो वो चीज़ का फ़र्क दिखने लगा आईने में। भूख अच्छे से लग रही है, रात को बेड डाल के जैसे ही लेटे 5 मिनट में सो जा रहे, एकदम सुबह उठ रहा है तो फ्रेश है, किसी तरीके का हैंगओवर नहीं है। तो ये धीरे धीरे इस तरीके से चेंजेस आने शुरू हुए। फिर जब वहाँ पे काउंसलर्स बैठ के समझाए बताए, फिर वो काउंसलर ने अपनी स्टोरी भी बताई, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसा मेरे काउंसलर ने मुझे उसकी स्टोरी बताई कि वो कितनी मुश्किलों से, कितने स्ट्रगल्स के बाद इस चीज़ से बाहर निकला और आज सोबराइटी वाली ज़िंदगी जी रहा है। तो वो सारी चीज़ मुझे स्ट्राइक करने लगी। और मेरे पास तो काफ़ी सारी एज थी, मेरे पास काफ़ी कुछ करने के लिए था। 24 की एज में मैं रिहैब में गया था, तो मेरे पास बहुत सारा टाइम था। तो मैंने वहीं सोचा कि यार नशा तो मैंने अभी 8 साल करके देख लिया, ठीक है एन्जॉयमेंट मिला, बट कुछ बोलते ना एक फील नहीं हो रहा था कुछ, वो दिल में कुछ फील नहीं आ रहा था कि यार मैं लाइफ जी रहा हूँ। और अब मुझे यहाँ पे रिहैब में, मैं भले रिहैब में जी रहा हूँ, मैं बाहर जाने के लिए अलाउड नहीं है, मैं रिस्ट्रिक्शंस में हूँ, मैं लॉक इन की में हूँ, बट यहाँ पे भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है जीने को। सांस खुल के ले पा रहा हूँ, देख रहा हूँ आँखों से सब चीज़ों को, अच्छे से समझ पा रहा हूँ चीज़ों को। जो एडिक्शन के टाइम पे मेरा माइंड एकदम नैरो होकर पूरा बंद हो चुका था, कुछ समझने की ताकत नहीं थी, कोई चीज़ ऑब्जर्व नहीं कर पा रहा था, वो सारे चेंजेस दिखने लगे। तो वहाँ से फिर मेरे अंदर वो माइंडसेट मेरा चेंज होते गया और एक हिम्मत आती गई। फाइनल कमेंट्स हमारे लिसनर्स के लिए कुछ, जो आप कंक्लूड करने के लिए बोलना चाहेंगे? यस, अभी मेरा सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, अभी आप लोग सब यंगस्टर्स हो, कॉलेज टाइम है आपका, तो ये टाइम बहुत क्रूशल रहता है। हम लोग स्टार्ट थोड़े से करते हैं, या सिगरेट से करते हैं, या फिर एक कभी कभार बियर से करते हैं, बट वो धीरे धीरे एडिक्शन की तरफ आपको लेके जाता है, लेके जा नहीं सकता, वो लेके जाता है। इस चीज़ के लिए मैं 100% श्योर हूँ, बिकॉज मैं उस चीज़ से गुजर चुका हूँ। तो ये जो है आपकी किसी भी तरीके के नशे के लिए अच्छी नहीं है। अच्छे से खाइए, फिट रहिए, बॉडी को माइंड को हेल्दी रखिए, आपको आगे फ्यूचर बनेगा। ये सिगरेट, बीड़ी, दारू, बियर, चरस, गांजा, इसमें कोई आपका बोलते हैं ना, कोई आपका स्टेटस नहीं दिख रहा है, कोई आपका बड़प्पा नहीं दिख रहा है, आपका अपनी ज़िंदगी आप बर्बाद कर रहे हो, ख़राब कर रहे हो आगे जाके। तो मेरी सबसे ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग को अगर ये थोड़ी बहुत भी आदत लग गई है वो आप अभी से ही छोड़ देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगी। With that, we come to the end of the first episode of our podcast series. I hope this was an interesting discussion for all of you as much as it was for me. Make sure to stay tuned for the upcoming episodes of our series, and we are looking forward to growing this series with the help of all of you. And Kiran sir, thank you so much for coming in today and talking to us. And mere liye bahut bada eye opener tha aapse baat karna, and I'm sure jo sunne wale log hain unko bhi aapne bahut sari information de di hai, and your story is truly inspiring. So thank you so much. Thank you so much to you also and your team. Thank you.